क्या आपको पता है ये है छुपम छुपाई खेल का उस्ताद, और अगर इन्हें 1 घंटे तक नहीं ढूंढ पाए तो ये जीत जाएंगे $10,000। और इन्हें ढूंढने वाले भी कम नहीं हैं, क्योंकि इन्हें ढूंढेंगे FBI वाले। इस प्लेयर ने जमीन जैसा मास्क ही बना दिया और छुपने के लिए खुद को जमीन के अंदर ही दफन करवा दिया। आप देख सकते हैं कैसे ये जमीन में पूरी तरह मिक्स हो गया। दूसरा प्लेयर तालाब के अंदर चले गया और एक झाड़ी के अंदर जाकर छुप गया, और तीसरे प्लेयर ने तो एक चिमनी बनाई और उसके अंदर जाकर बैठ गया। अब बारी आई पुलिस की इन लोगों को ढूंढने की। जैसे ही पुलिस वालों ने तालाब की तरफ देखा तो उन्हें एक झाड़ी अलग सी दिखी, क्योंकि वो उस तालाब की बाकी झाड़ियों से अलग थी। जब पुलिस वालों ने वहां जाकर देखा तो दूसरा प्लेयर धरा गया। अब पुलिस उस जगह गई जहाँ पहले प्लेयर ने खुद को जमीन में दफना रखा है, पर पुलिस उसे ढूंढ नहीं पाई। जब सिर्फ 5 मिनट बचे थे तो पुलिस वालों को शक हुआ चिमनी पर, और फिर तीसरा प्लेयर भी धरा गया और फिर सर्च टाइम खत्म हो गया।